पापा, मैं कॉलेज जा रही थी, 1000 रुपए चाहिए थे, बुक्स लेनी थी। अभी चाहिए क्या? हाँ। मेरे पास 1000 रुपए ही है बेटा, पर तेरी बुक लेना बहुत जरूरी है। ले रख ले। थैंक यू पापा। मन लगा के पढ़ाई करियो। और सुन, मैं तेरे कॉलेज की तरफ जा रहा हूँ, तो मैं छोड़ दूंगा। नहीं पापा, वो श्वेता मेरे बस स्टॉप पे वेट कर रही होगी, मैंने बोल दिया था उसको। चल ठीक है, चली जा। हेलो, हाँ श्वेता, मैं भी चल रही हूँ मूवी देखने। हो गया पैसों का जुगाड़। हाँ भाई, 500 रुपये कमाने हैं। हाँ। ठीक है, फिर मेरी हेल्प करनी होगी कैसी हेल्प? पापा का रिक्शा धुलवाने में। चल फिर। पानी की बाल्टी और कपड़ा लिया।